भाई क्या हो गया तुम्हारे, क्या हो गया? खांसी हो रही है यार, बहुत दिन हो गया यार, खांसी ठीक नहीं हो रही। भाई हमारी गली में एक आंटी है, वो बहुत अच्छी दवाई देते हैं अच्छा खांसी यार, की। मैंने बहुत दवाई लेके देख ली, क्या नाम देख, इतनी शीशी पी ली, आराम ही नहीं आता। भाई तुमने यही डायलॉग तो सुना ही होगा, इस्तेमाल करो फिर विश्वास करो, एक बार इस्तेमाल करो फिर ठीक बताना। है भाई, मेरे को लेके चलना फिर वहाँ। ठीक है चलो। राम राम आंटी, ये लेके आंटी का खांसी में आराम हो जाता है मेरा। हाँ आराम होता है। आंटी 3-4 शीशी पी ली, मेरा आराम ही नहीं हुआ और मिठा का खाने का बहुत हो गया, आराम नहीं आता। कितने रुपए देते हो आप दवाई के? 50 रुपए लेते हैं दवाई के, और आराम गारंटी से आता है। देखो आंटी मेरे को भी दे दो, मेरे भी आराम आ गया, नहीं आ जाए तो कोई बात नहीं, लो दवाई। सांस भी हो ना, किसी को सांस की भी दिक्कत हो तो उसमें भी आराम आता है। कितनी भी बीमारी हो, कठिन से कठिन में आराम आ रहा है इसमें। देखो आंटी मैं भी इस्तेमाल करके देख। कोई बात नहीं, विश्वास करके आए हो तो 50 रुपए की दवाई है। हाँ ठीक है, 50 रुपए लेती हूँ और आराम गारंटी। ये आप खुद ही बनाते हो आंटी? हाँ जी, मैं खुद बनाती हूँ। ठंडी ठंडी आंटी बहुत। ये ठंडे ठंडे लगेगी, अंदर से पूरा खोल देगी शरीर।